और एक बार ऐसा हुआ कि कुछ ज़्यादा ही परेशान था। मैं बैठा हुआ था, मैंने रात में ही प्लान बनाया कि मुझे नीम करौरी जाना है। आया, यहाँ पे आया तो मेरा एक चमत्कार तो नहीं कहूँ, लेकिन एक थोड़ा सा अलग अनुभव हुआ। वो अनुभव ये था कि मैं सुबह 4 बजे यहाँ पहुँचा, मेरी गाड़ी यहाँ लगी। मैं ये नहीं कहता कि मैंने अपने गोल को अचीव कर लिया है, मैं उस जगह पहुँच चुका हूँ। पर हाँ, एक चीज़ बहुत अच्छी हुई कि हिम्मत मिलती है। यहाँ आने से बहुत हिम्मत मिलती है, सुकून मिलता है और इंसान सदोगति की तरफ बढ़ता है। बहुत अच्छी फीलिंग होती है। नहीं तो अगर मुझे कहीं सफ़र करना होता है तो मुझे थोड़ी घबराहट होती है, बट यहाँ आने पे कभी नहीं। हरे राम हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे दोस्तों नमस्कार, मैं विजय वर्मा। मैं हूं अभी कैंची धाम में और आज सुबह में 4 दिन से एक सर के साथ हूं। मंदिरों के दर्शन और पर्यटक स्थल में उनको दिखा रहा हूं। तो कल मुक्तेश्वर में गया था, मुक्तेश्वर में बर्फ़ गिरी थी और मैंने बर्फ़ की भी वीडियो डाली है, आप प्रोफाइल में जाके देख सकते हैं। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे रहा हूँ, आप वहाँ देख सकते हैं। तो एक सर हैं जो सुबह सुबह चाय के लिए आ गए थे होटल में, तो ये हमारी वीडियो देखते हैं तो इनसे जानते हैं इनके ज़िंदगी जो अनुभव, लाइव कुछ अनुभव हैं इनके, कैंची धाम बाबा जी और सब कुछ। तो दोस्तों इनसे मिलते हैं कि किस तरीके से इनके ज़िंदगी के जुड़े अनुभव। तो सर आपका नाम? हाँ, मेरा नाम राहुल दुबे है। मैं लगभग 3 साल पहले मुझे पता चला नीम करौरी बाबा के बारे में। तो उस समय मैं थोड़े करियर की जद्दोजहद में था। मेरी अपनी खुद की कंपनी है, मैं एक IT फर्म चलाता हूँ। और जैसा होता है कि बिज़नेस में सबको लॉसेस होते हैं, कुछ ऊपर नीचे चीज़ें होती हैं। तो मेरी ज़िंदगी में भी कुछ उतार चढ़ाव चल रहे थे उस टाइम। और कभी कभी ज़िंदगी में ऐसा हो जाता है कि यू नीड ए मेंटोर, आपको एक मेंटोर चाहिए होता है, ठीक है। थोड़ा मतलब मेंटोर चाहिए होता है कि कि किस तरह से आप आगे प्रोसीड करें, ज़िंदगी किस तरफ जाए। तो एक अनुभव चाहिए होता है और थोड़ा सा सुकून चाहिए होता है ज़िंदगी में। सबसे बड़ी चीज़ है कि आपके अंदर वो सुकून होना चाहिए और उसके लिए गुरु का होना बड़ा ज़रूरी है। तो मेरा ऐसा कोई गुरु नहीं था। मैंने इनके बारे में पढ़ा, नेट पे पढ़ा, तो जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो थोड़ी इंटरनेट के थ्रू ही मिली। ज़्यादा मुझे कुछ पता नहीं था। पर एक बार ऐसा हुआ कि कुछ ज़्यादा ही परेशान था। मैं बैठा हुआ था, मैंने रात में ही प्लान बनाया कि मुझे नीम करौरी जाना है। और मैंने अपनी कार उठाई, एक मेरा दोस्त था, उसके साथ मैं यहाँ नीम करौरी आ गया। और ये बात कुछ होगी मेरे ख्याल से मार्च 2018 की। तब मैं काफ़ी ज़्यादा परेशानी में था और काफ़ी जूझ रहा था कई चीज़ों से। तो जब मैं उस समय यहाँ पे आया तो मेरा एक चमत्कार तो नहीं कहूँ, लेकिन एक थोड़ा सा अलग अनुभव हुआ। वो अनुभव ये था कि मैं सुबह 4 बजे यहाँ पहुँचा, मेरी गाड़ी यहाँ लगी। मैं इस जगह के बारे में बहुत जानता नहीं था, मेरा दोस्त भी इस जगह के बारे में बहुत नहीं जानता था और हमें कमरा नहीं मिल रहा था यहाँ पे। हम बहुत परेशान हो गए, मेरे साथ छोटा बच्चा था, काफ़ी ठंड थी बाहर। और मैंने बस मन में ध्यान किया एक बार। मैंने कहा, सुना है बाबा जी आपके बिना यहाँ तो कुछ नहीं होता, मैं तो बस एक कमरा मांग रहा हूँ, एक पत्ता भी नहीं है। हाँ, मैंने कहा बस तो मैं एक कमरा मांग रहा हूँ। इतने में आज मैं जिस होम स्टे में बैठा हूँ, तिवारी जी थे, सुबह 3:45 बज रहे थे, मुझे जहाँ तक मुझे याद है। पीछे से आवाज़ आती है। मेरा ये सोचना था कि मुझे पीछे से आवाज़ आती है कि आपको रूम चाहिए। मैं चौंक गया। मैंने पलट के देखा तो तिवारी जी खड़े थे, उन्होंने मुझे बुलाया और मुझे उन्होंने एक कमरा दिया। फिर मैं संपूर्णानंद जी के बारे में तब जानता नहीं था। फिर मैंने इनके बारे में सारी चीज़ें पता की, पूछी, तो पता चला कि ये वही व्यक्ति थे जिन्होंने बाबा जी को बताया था कि जिस ज़मीन पे मंदिर बनाना है, ठीक है। और संजोग से मुझे कमरा भी वो मिला जिसके जस्ट पीछे वाला कमरा बाबा जी का था, जब बाबा जी उसमें आए थे पहली बार यहाँ पे। तो वही थोड़ा सा अलग अनुभव हुआ। और मैं जिस काम को सोच के आया था, स्वार्थ ही था मेरा उस टाइम, मैं जिस काम को सोच के आया था वो काम बहुत तेज़ी से बढ़ा। मुझे उम्मीद नहीं थी उस चीज़ की, बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। जब मैं गया यहाँ से, मतलब आप ये समझ लीजिए कि विदिन 10 डेज़ वो काम बहुत तेज़ी से बढ़ा। और मैं ये नहीं कहता कि मैंने अपने गोल को अचीव कर लिया है, मैं उस जगह पहुँच चुका हूँ। पर हाँ, एक चीज़ बहुत अच्छी हुई कि हिम्मत मिलती है। यहाँ आने से बहुत हिम्मत मिलती है, सुकून मिलता है और इंसान सदोगति की तरफ बढ़ता है। आप धीमे धीमे सदगति की तरफ जाते हैं। मैंने अपने सारे बुरे व्यसन छोड़े, धीमे धीमे एक सदगति की तरफ बढ़ता गया और परिस्थितियों में, जीवन में वो बदलाव देखा मैंने, अपने अंदर खुद देखा, आज भी देख रहा हूँ। अब मैं हर बार आता हूँ। इस बार मैं शायद बहुत पहले आ गया होता, लेकिन लॉकडाउन के बाद अभी आया हूँ और मुझे लगता है मैं आगे भी आता रहूँगा।
और मेरी ज़िंदगी अब यहाँ से आगे बढ़ती ही जाएगी, क्योंकि जो एक प्रेरणा और जो एनर्जी चाहिए होती है गुरु से, वो आपको यहाँ ज़रूर मिलेगी। ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ। और वो हिम्मत मिलेगी, बस आपको विश्वास और आपके अंदर एक तटस्थता होनी चाहिए। गुरु आपको हमेशा एक सही मार्ग देता है, एक सही दर्शन देता है। अच्छा, कहाँ से हैं आप? गाजियाबाद से? मैं गाज़ियाबाद से हूँ, वैसे मैं रहने वाला प्रयागराज का हूँ। अच्छा, गाजियाबाद से आने वाले दोस्तों लोग, भक्त लोग किस तरीके से आ सकते हैं? रूट क्या पड़ेगा? यहाँ पे रूट बहुत सिंपल है। आप अगर आपके पास अपनी गाड़ी है, आप हल्द्वानी तक आइए, ठीक है। हल्द्वानी से बाद रंगीला जी हैं, आप इनकी गाड़ी को बुक कर सकते हैं, ठीक है। आप इनकी गाड़ी, ये बहुत अच्छे इंसान हैं, आपको बिल्कुल विधिवत हर जगह दर्शन कराते हुए यहाँ ले आएंगे। वैसे तो आप खुद जगह ड्राइव कर रहे हैं तो हल्द्वानी से चढ़िए ऊपर, रास्ता बिल्कुल सीधा है, पूरा मैप में मैप्ड है अच्छी तरह, गूगल मैप लगाइए, आप सीधा यहाँ पहुँचेंगे। और यहाँ रुकने की भी व्यवस्था बहुत अच्छी है। भक्तों के जो भक्त अभी आपको देख रहे हैं वीडियो के माध्यम, उनके लिए कुछ संदेश देखिए, आप अगर सोचें तो वो आपके पास हमेशा है। मैं वृंदावन भी गया हूँ, जो इनका आश्रम है वहाँ भी गया हूँ। ऊपर से इनका आश्रम एक है दिल्ली में, कश्मीरी गेट पे। आश्रम क्या, मंदिर है जिन्होंने बनवाया था, ठीक है। नारायण बाबा स्वामी का मंदिर है, ठीक है। मैं वहाँ भी उनसे मिलने गया। आपके पास श्रद्धा होनी चाहिए। अगर आप श्रद्धा रखें, आस्था रखें, तो आप जहाँ हैं वहाँ मिलेंगे आपको। सपनों में मुझे नहीं, मेरी वाइफ को दिया है। मुझे तो वाइफ को दिया है। बताएंगी कुछ? हाँ, मैं पूछवा दूँ तो पूछ देता हूँ। मेरा नाम मीनाक्षी दुबे है, मैं गाज़ियाबाद से हूँ। मैं आ रही हूँ और मेरा एक्सपीरियंस वाकई काफ़ी अच्छा रहा। जब हम पहली बार आए, मैं तब नहीं जानती थी यहाँ के बारे में, बट जिस विश्वास के साथ मैंने यहाँ जो मांगा वो पूरा हुआ। और अभी इवन जब भी कोई प्रॉब्लम या परेशानी होती है, मैं मन में नाम लेती हूँ उनका। और कभी कभी वाकई वो जैसे बाबा कोई हो, मेरे आए हो, जैसे मेरे बुज़ुर्ग हैं, वो आते हैं और मुझे एक रूट मतलब देते हैं कि आप ऐसा करो। तो अभी भी हम लोग का तो अभी इवन प्लान भी नहीं था, ये तो अचानक बना। मे बी बाबा ने हमें बुलाया और हमारी जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करेंगे, या और अच्छे के लिए भी, कि मतलब हमें इच्छा थी कि हम आएँ मिलने। सपना भी मुझे आया है इनके बारे में। मैं शायद कुछ परेशान थी, मतलब अपने पढ़ाई को लेके और अपनी जॉब को लेके, तो वो आए और उन्होंने, मतलब एक होता है ना कि हमारे बड़े, मतलब मेरे बाबा थे, उनका ही फीचर है पुराण में। तो उन्होंने जैसे वो हाथ रखते तो उन्होंने हाथ रखा और मुझे मतलब आशीर्वाद दिया, बस इतना ही था। और वाकई मुझे तो यहाँ आके बहुत अच्छी फीलिंग होती है। नहीं तो अगर मुझे कहीं सफ़र करना होता है तो मुझे थोड़ी घबराहट होती है, बट यहाँ आने पे कभी नहीं होती है। तो कैसा स्वरूप था सपनों में बाबा जी का? क्या स्वरूप? मतलब वैसे ही, मतलब जैसे मेरे बाबा जी हैं, मतलब मेरे बाबा जी थे, अब नहीं है वो, वैसा ही उनका स्वरूप था। वो आए थे, उसी रूप में आए थे। और मतलब इवन एक बार मैं हिप्नो भी मैंने कराया है, तब भी वो उसी स्वरूप में आए हैं मेरे पास। अच्छा, भक्तों के लिए कुछ संदेश जो आपको अभी देखें? भक्तों के लिए यही संदेश है कि आप भरोसा रखिए और आपका जो भी दिक्कतें हैं, प्रॉब्लम है, सब ये सॉल्व करेंगे। मुझे तो पूरा भरोसा है, आप भी भरोसा रखिए, बस यही कहूँगी। तो दोस्तों, दादा ने बहुत सारे अपने लाइव अनुभव बताए कि किस तरीके से, ऐसा ही मेरे साथ भी होता। मेरे साथ तो ज़िंदगी के हर हिस्से में जैसा मैं सोचता हूँ, इनने तो एक बार सोचा और 3:45 बजे आवाज़ आ गई पीछे से। तो मेरे तो बहुत सारे अनुभव हैं और मैंने वीडियो के माध्यम से आपको बता भी रखे हैं। बाकी भाभी जी ने बताया कि किस तरीके से इनकी ज़िंदगी में कुछ अनुभव, जो भी कृपाएँ हुई कि बाबा जी ने आके सपनों में इस तरीके से बात बोली। तो दोस्तों, मैं उन भक्तों से मिला रहा हूँ जिन भक्तों ने बाबा जी के साक्षात दर्शन किए, और मैं उन भक्तों के अनुभव भी आप तक कल लेके आ रहा हूँ जो भक्त लोग बाबा जी को मानते हैं और गुरु की तलाश में है। एक गुरु का होना दादा ने बहुत अच्छा बताया कि बहुत ज़रूरी है, तो उसकी तलाश में है। मैं उन भक्तों से भी, उनके भी अनुभव आप तक का बता रहा हूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं आप किसी अन्य वीडियो में। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे कृष्णा, कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे कृष्णा, कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे राम हरे राम हरे राम हरे राम
कृष्ण कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण